फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल असम की बहू। और गाइस, इस चैनल को ओपन करने का मेरा एक ही रीज़न है कि मैं शादी करके असम चली गई हूँ, तो मैं असम को और वहाँ का जो कल्चर है मैं एक्सप्लोर करना चाहती हूँ, इसलिए मैंने इस चैनल को ओपन किया हूँ। सो इस चैनल में आपको डेली व्लॉग, ट्रैवल व्लॉग और चैलेंजेस वीडियो देखने को मिलेगा। सो मैं आशा करती हूँ आप सब मुझे और मेरे इस चैनल को सपोर्ट और प्यार दोगे। सो सबसे पहले मैं आज इस चैनल पे अपलोड करने वाली हूँ स्नीजिंग चैलेंज। ये मेरा फर्स्ट वीडियो होंगे इस चैनल पे। आई होप आप लोग आप सबको पसंद आएंगे। बाप रे, बहुत ज़ोर से यहाँ तक आ गए, देखिए पानी नाक से। माय गॉड, मैं पिगी नोज पे करने वाली हूँ। यार, पिगी नोज पे बहुत ही फनी हो रहा था। मेरी साउंड भी लाइक मुझे कफ एंड कोल्ड हुआ है, इस तरह का साउंड निकल रहा है मेरा।